अस्सलाम वालेकुम। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना ख़राब मेमोरी कार्ड या यूएसबी को किस तरह ठीक कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको कुछ कमांड्स बताऊंगा जिसको आपने ध्यान से देख लेना है, और जो मेथड मैंने इस वीडियो में बताया है उसको फॉलो करते हुए आपने अपना ख़राब मेमोरी कार्ड या यूएसबी को ठीक कर लेना है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उस जुल जलाल वल इकराम दिलों में नूर